हेलो नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी दोस्तों। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे दोस्तों, और आपकी जो है टाइपिंग प्रैक्टिस एकदम बढ़िया चल रही होगी। दोस्तों आज हमारी टाइपिंग प्रैक्टिस का है 12वां दिन। देखते हैं आज इंग्लिश और हिंदी में हमारी टाइपिंग स्पीड कितनी आती है, और इस वीडियो के माध्यम से हम आपके कुछ से डाउट भी क्लियर करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपनी टाइपिंग। 1960 1970 location in 1978. Conti 1960. The 1980 either CRI आ रहे हैं वे।
तो दोस्तों हमारी इंग्लिश की टाइपिंग हो चुकी है दोस्तों। ये रहा आज का हमारा परफॉर्मेंस। देखिए आज तो बहुत बढ़िया स्पीड आई है दोस्तों। आज तो आई है 40 वर्ड पर मिनट, 40 की स्पीड आई है दोस्तों इंग्लिश में। बहुत बढ़िया स्पीड आई है दोस्तों। आज पहली बार 40 की स्पीड आई है दोस्तों। हमारी एक्यूरेसी रही है इसमें 98.77%। और जी मिस्टेक हुई है इसमें 2, हाफ मिस्टेक कोई नहीं है। और जी हमारा टोटल वर्ड हुए हैं इसमें 202। ये रहा हमारा पैराग्राफ दोस्तों। आज तो बहुत बढ़िया स्पीड आई है, 40 की स्पीड पहली बार आई है। रिकॉर्ड टूट चुका है दोस्तों, पिछले रिकॉर्ड सब टूट चुके हैं दोस्तों। आज तो बढ़िया स्पीड आई हुई है। आप ले लेते हैं कुछ आपके डाउट जो आपने हमसे पूछे थे दोस्तों। ये हैं डाउट जो आपने हमसे पूछे हैं। भैया टाइपिंग सेंटर पर पेज मिलता है जिसमें से हमें देख के लिखना है क्या? नहीं दोस्तों टाइपिंग सेंटर पर हमें कोई पेज या पेपर नहीं मिलता है जिसमें से हमें देख कर टाइपिंग करना है दोस्तों। हमें जो टाइपिंग करनी है वो जैसे मैंने अभी दिखाया ना सोनी पर, बिल्कुल इसी प्रकार से वहाँ पर मैटर दिखाई देगा कम लैपटॉप पर या कंप्यूटर पर। उसको देख कर ही आपको टाइप करना होगा दोस्तों। एक भाई पूछ रहे हैं हमसे कि भाई टाइपिंग सबकी एक ही दिन होगी क्या? 23 नवंबर को ही होगी सबकी टाइपिंग, वो पूछ रहे हैं एक भाई हमसे। तो दोस्तों आपको बता दूं कि जो हमारी टाइपिंग है वो 23 नवंबर से स्टार्ट हो रही है। वो 23 नवंबर से स्टार्ट होकर अगले कुछ दिन तो चलेगी दोस्तों। यानी कि सबकी एक साथ टाइपिंग नहीं होगी दोस्तों, सबको अलग अलग बुलाया जाएगा। अलग अलग दिन अलग अलग डेट को बुलाया जाएगा, ठीक है। एक भाई पूछ रहे हैं कि स्पीड कैसे बढ़ाएं दोस्तों। इसके ऊपर मैंने वीडियो बना दी है, आप जाके देख सकते हैं कि हम अपनी स्पीड कैसे बढ़ा सकते हैं। चैनल पर डाल दिया मैंने अपनी वीडियो ये। अगर आप उसको देख लेते हैं, उसको रूल को फॉलो करेंगे तो आपकी स्पीड भी बढ़ जाएगी। एक भाई पूछ रहे हैं कि क्या 1 मंथ में पॉसिबल है फ्रेशर के लिए टाइपिंग सीखना? हाँ दोस्तों सीख सकते हैं, आप सीख सकते हैं ज़रूर। अगर आपकी दृढ़ इच्छा है तो आप ज़रूर सीख सकते हैं दोस्तों उसमें। मगर दोस्तों स्पीड बनाना बहुत मुश्किल पड़ता है। सीख तो सकते हैं मगर आप स्पीड नहीं बना सकते जल्दी से। एक भाई पूछ रहे हैं कि हम AR टाइपिंग प्लेटफॉर्म पर हार्ड वाले करें या मीडियम वाले पैराग्राफ करें। तो दोस्तों आपको करना है हार्ड पैराग्राफ। आपको हार्ड पैराग्राफ करके जाना है दोस्तों, क्योंकि अगर आप हार्ड पैराग्राफ कर लेंगे तो इजी पैराग्राफ आप आसानी से कर लेंगे दोस्तों। एक भाई पूछ रहे हैं कि आप सोनी टाइपिंग कैसे खरीदें, इस पर वीडियो कब बनाओगे? तो दोस्तों आज ही मैं इसके ऊपर वीडियो बना दूंगा कि सोनी टाइपिंग ट्यूटर आपको कैसे परचेज करना है, ठीक है। एक भाई पूछ रहे हैं कि क्या वर्ड हाईलाइट रहेंगे? तो दोस्तों हाँ मैं बता दूं कि आपको वर्ड हाईलाइट होंगे। जैसे सोनी टाइपिंग पर दिखा रहा है ना वर्ड हाईलाइट होते हुए, इसी प्रकार से आपको जो है सेंटर पर वर्ड हाईलाइट मिलेंगे दोस्तों। तो ये थे कुछ डाउट आपके। अब कर लेते हैं हम अपनी हिंदी की टाइपिंग। चलिए शुरू करते हैं अपनी हिंदी की टाइपिंग को। देखते हैं कितनी स्पीड आती है इसमें। करते हैं स्टार्ट इसको भी। कासावली शेखर बल्ली
से बनाई के में काफ़ी प्रयोग पिछले 2-5 में विभिन्न आगे की कुछ सबसे पुरानी सबसे प्रभावशाली मेरा परंपरा जो अदम्य जो कई बार इस वजह से अनदेखी कर दी जाती है क्योंकि भारत के बारे में एक लोकप्रिय धारणा तो दोस्तों हमारी हिंदी की टाइपिंग भी कंप्लीट हो चुकी है दोस्तों। इसमें हमारी नेट वर्ड स्पीड आई है दोस्तों 31 वर्ड पर मिनट की हमारी स्पीड आई है दोस्तों हिंदी में। एक्यूरेसी है 98.61% दोस्तों। एरर है ये 1.389%। मिस्टेक हुई हमारे 2 इसमें दोस्तों, और जी हमारी नेटवर्क काउंट हुई इसमें 159। जो हमारा पैराग्राफ था दोस्तों ये प्रकार हुआ, देखो ये हमारे इसमें मिस्टेक 2 ही हुई है दोस्तों। तो ये था हमारा दोस्तों हिंदी में टाइपिंग की स्पीड कितनी आई है, इसका हमारा प्रैक्टिस सेशन। तो दोस्तों ये था आज हमारा
टाइपिंग प्रैक्टिस का 12वां सेशन। दोस्तों अगर आपको भी कुछ टाइपिंग से संबंधित कुछ पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको दिया जाएगा दोस्तों। और अगले दिन वीडियो के माध्यम से भी आपको उत्तर दिया जाएगा दोस्तों। जो भी आप क्वेश्चन पूछेंगे उसका उत्तर ज़रूर दिया जाएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।